العلماء مشايخ اور قائدین محترم دانشوران ملت اور معزز حاضرین و سامعین، جنوں سے ہماری ماؤں سے ہمدردی کا اظہار ہو رہا ہے۔ ہندوستان بھر میں خواتین اس وقت محفوظ نہیں ہے، آئے دن اخبارات اس کا اشارہ دے رہے ہیں۔ ایسے میں صرف مسلم بہنوں کے ساتھ ہمدردی ظاہر ہے نیک نیتی پر نہیں ہو سکتی۔ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ملک میں رہنے والی ساری ہماری بہنوں کو حفاظت کا انتظام کیا جائے، ان کے لیے تحفظ کا سامان ہو۔ بزرگان محترم، اسلام کے قوانین مردوں کے لیے بھی ہیں، عورتوں کے لیے بھی ہیں، لیکن اسلام کا قانون اگر یہ کہا جائے تو بیجا نہیں ہوگا کہ جتنی زیادہ رعایتیں خواتین کے لیے اسلامی احکام میں رکھی گئی ہیں، کسی اور مذہب میں اتنی رعایتیں نہیں مل سکتی، اور پھر مردوں سے بھی زیادہ حقوق کی رعایت کتاب و سنت کے اندر موجود ہے، صرف اس کو برتنے کی اور عمل میں لانے کی ضرورت ہے۔ اور اس وقت جو سب سے اہم ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم کو خود احکام اسلام کو اپنے اوپر نافذ کرنا ہے، ہم کو خود زندگی کے سارے شعبوں میں اسلام کے قانون کو جاری کرنا ہے۔ شریعت کا جو نور ہے وہ کسی ایک گوشے کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ ہماری زندگی کے سارے شعبوں کو اسلام کے نور سے روشن و منور کرنا ہے، اور ہم کو ایسے روشن و منور کرنا ہے کہ اس کی روشنی سے دوسرے لوگوں کے گھر بھی روشن ہو جائے۔ آج اس طرح ہمارے پیغام کو عام کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم کردار کی روشنی، اسلامی احکامات پر عمل کی روشنی اور اس کی جو خوبیاں ہیں اگر عملی طور پر پیش کریں گے تو ظاہر ہے یہ روشنی رکنے والی نہیں ہے، بلکہ اس روشنی سے اور کئی گھرانے روشن منور ہو جائیں گے۔ جو اسلام کی روشنی سے بے نور ہے وہ روشن ہو جائیں گے، منور ہو جائیں گے۔ اور ہماری یہ ذمہ داری بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس کا امین بنایا ہے، یہ پیغام ساری انسانیت تک پہنچنا ہے۔ صدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے، اللہ سبحانہ وتعالی رب العالمین ہے، ظاہر ہے اس کی ربوبیت سارے کائنات کے لیے ہے، اور نبی رحمت صدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت بھی ساری کائنات کے لیے ہے۔ صرف شرط یہ ہے کہ ہم عملی طور پر رحمت کا ایسا سائبان تیار کریں کہ انسانیت بے چین ہو کر اس رحمت کے سائبان میں آنے کے لیے بے چین و بے قرار ہو جائے۔ یہ ہم پر موقوف ہے کہ ہم سے کتنی محنت کرتے ہیں۔ تو بزرگان محترم، یہ ہماری بڑی بھاری ذمہ داری ہے، اور اگر ہم اس کو نبھاتے اور آج بھی نبھائیں گے اور کل بھی نبھائیں گے تو انشاءاللہ ایسے وقت ہی نہیں آئے گا جو آج ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور آخری بات یاد رکھیں، باطل ہمیشہ حق سے ٹکراتا رہا ہے۔ نبی رحمت صدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کئی پھولوں کی سیج پر رہ کر انہوں نے اسلام کی تعلیم کو نہیں پھیلایا ہے، اسلام کو نہیں پھیلایا ہے۔ ظاہر ہے اس شاہراہ پر چل کر ہی ہم اسلام کے پیغام کو انسانیت تک پہنچا سکتے ہیں۔ آج اس کی بھرپور ہم کو کوشش کرنی چاہیے، اس کے لیے ہم کو جدوجہد بھی کرنی چاہیے۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ اسلام کا قانون انسانوں کا بنایا ہوا نہیں ہے، خالق کائنات کا بنایا ہوا، اور اسے جو وہی نازل فرمائی ہے اس کی حقیقی صورت حال ہمارے سامنے ہے۔ کتاب و سنت سے ماخوذ یہ قانون ہے، اس قانون کو کوئی انسان کوئی طاقت بدل ہی نہیں سکتی۔ ہو سکتا ہے کہ دنیا کا نظام ادھر سے ادھر ہو جائے،
तब्दील हो जाए, मुजरा और उनकी सीटें खाली हो जाए, दूसरे लोग उस पर बराजमान हो जाए, ये सब कुछ मुमकिन है। लेकिन कयामत इस्लाम के कानून में तब्दीली होगी, ऐसा हरगिज़ हरगिज़ कोई मुमकिन है ही नहीं, और ना इसका किसी को हक मिल सकता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसकी हिफाजत का जिम्मा लिया है, कयामत तक महफूज है। हमारी हिफाजत की कोई जिम्मेदारी अल्लाह ने नहीं ली है। हाँ, अगर हम इस्लाम के कानून के हिफाजत के हिसाब में आ जाते हैं तो फिर हमारी हिफाजत अल्लाह ताला फरमाएंगे, और अगर हमें इस्लाम के कानून को और इस्लामी अहकाम को हमने छोड़ दिया तो समझ लीजिए कि हमारी हिफाजत की कोई जिम्मेदारी कोई जमानत नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के बाद में फरमाया कि रिवायत है, मैं तफसील में नहीं जाना चाहता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या गुलाम या गुलाम, इहफ़िज़िल्लाह यहफ़िज़ुका, इहफ़िज़िल्लाह तज़िदु दिजाहका। आप गुलाम के लोग से परेशान ना हो, अरबी जुबान में ये लफ्ज प्यार के लिए, मोहब्बत के लिए, बेनिहाय शफ़क़त के इजहार के लिए इस्तेमाल होता है। ऐ मेरे प्यारे बच्चे, ऐ मेरे आंखों के तारे, ये बात सुनो, क्या है इहफ़िज़िल्लाह, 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 अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात की हिफाजत करो, इस्लाम के आइन की, उसकी कवानीन की पासदारी करो। क्या सिला मिलेगा, यहफ़िज़ का अल्लाह तुम्हारी हिफाजत फरमाए, और जो इस पर अमल करेगा, जरूरी नहीं है कि मुसलमान बल्कि हमारे दलील भाई भी अगर इस्लाम के दायरे में आकर इस्लामी अहकाम पर अमल करते हैं तो अल्लाह ताला उनकी भी हिफाजत का ज़ामिन, उनकी हिफाजत की जमानत इस्लाम देता है। फ़ज़िल्लाह यहफ़िज़ का, और दूसरे जुमले में फरमाए फ़ज़िल्लाह तज़िदु दिजाहका, अगर तुम अल्लाह के दीन की हिफाजत के लिए कमर बस्ता हो जाओगे तो क्या होगा, तज़िदु दिजाहका, अल्लाह ताला की रहमतों के जलवे, कामयाबियों के जलवे, नुसरतों के जलवे अपनी आंखों से मुशाहदा करो। और फिर अल्लाह ताला का भी वादा है, इंतनसुरुल्लाह यंसुरुकुम, अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारी मदद करेगा, अगर तुम अल्लाह के दीन की हिफाजत करोगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारी हिफाजत करेगा। तो बहुत मदरा बुजुर्गो, आज इस वक्त हमको इस्लाम के कलीमे की बुनियाद पर मुत्तहिद और मुत्तफिक होना है। आज हम जो इंतशार का शिकार है उससे निकलना है, और हमको इस बात की कोशिश करना है कि अगर कुछ लोग हमको खानों में बांटते हैं तो उनको खुदाफिज कहना है कि आप हमें खानों में बांटने की कोशिश मत कीजिए। जो हजरात जोड़ने की बात करते हैं, मिलाने की बात करते हैं, इत्तेहाद की बात करते हैं, उनकी बात हमको सुननी है कि हम यहाँ से तय कर देते हैं। ये बात अपनी जगह मुसल्लम है कि जिंदगी के हर शोबे में इख्तलाफ हो सकता है, इसी तरह इस्लाम के उन मसाइल में जो फरूई हैं और जो बुनियादी नहीं उसमें इख्तलाफ हो सकता है, ज़ाहिर उन इख्तलाफात को बाकी रखते हुए आप अपने सफ़ों में रहते हुए सब मिलकर इस्लाम के जो बुनियादी अहकाम हैं उन सब ने आपको मुत्तफ़िक़ समझते हुए हमको मिलजुल कर कदम आगे बढ़ाना है। ये बात याद रख लीजिए, जमीन में फीसद से ज्यादा मसाइल सबके मुत्तफ़िक़ है, कोई इख्तलाफ नहीं है। एक फीसद मसला ऐसा हो सकता है जो फरूई है और जिसमें इख्तलाफ है, और ये इख्तलाफ सदर इस्लाम से है और रहा है और आज भी है और क़यामत तक रहेगा। इस इख्तलाफ को बर्दाश्त करते हुए इस्लाम के वो जो मुत्तहिद रखने वाले मसाइल हैं, अहकाम हैं, उन सबको पेश नज़र रखते हुए हम सबको मिलजुल कर एक पैगाम देना है कि सारे मुसलमान शीशा मिलाई की दीवार से ज्यादा मजबूत एक आहनी किले के अंदर है, और इस्लाम का जो आहनी हिसार है वो हमारे लिए काफ़ी है, हमको किसी और की हिफाजत की ज़रूरत नहीं है। आज हमको इस बात का यहाँ से लेकर चलना है, और हमको वो काम करना है कि जिसकी वजह से मैं अल्लाह के दरबार में कामयाब और सुरखुरु पहुँच सकें, वो काम करो जिससे मेरे हश्र में हम तुम उम्मत को एक पैगाम है महबूब खुदा का। इधर के ईमान के साथ मैं रुखसत होता हूँ, दुआ है और गुजार आलम से तेरे द्वारा हम सबको दीन व ईमान पर चलने वाला और उसको अपनी जान से अजीज रखने वाला बनाए, और हमको दीन की हिफाजत के लिए
हमारी दुआ करने कबूल फरमाए और कोशिशों के जरिए से अल्लाह ताला हमको कबूल अता फरमाए और इन कोशिशों को अल्लाह कामयाब फरमाए। मस्जिद मसल्ला बोर्ड के साथ हम सब का ताउन है, जाहिर है उलमा की एक बहुत बड़ी जमात है, इस काम के लिए आगे आई हुई है, हम सब का फर्ज है यह तरह से मस्जिद मसल्ला बोर्ड का भी ताउन करें और फिर हम सबको मतदे मुतफिक होकर इस्लाम के पैगाम पर अमल करते हुए सारी इंसानियत को पैगाम करने की जरूरत है। वाखिर दुआ है मेरे अजीज भाइयों, इस मौके पर क्योंकि तफसीर किताब नहीं करना है, तमाम गले यहाँ बैठे हुए हैं, तीन बातें आपसे अर्ज करना चाहता हूँ। पहली बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के बाद इस दीन को जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हमारे हवाले किया है और हमें इसका जिम्मेदार बनाया है, इससे मुताल्लिक हमारी तीन जिम्मेदारियां हैं और इस जिम्मेदारी को हम महसूस करें। बाहिसियत एक मुसलमान, बाहिसियत एक मुआहिद, बाहिसियत रसूलुल्लाह के गुलाम होने के नाते इन तीन जिम्मेदारियों को महसूस करें। पहली जिम्मेदारी हमारी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन और शरीयत पर चलने की मुकम्मल और भरपूर कोशिश करना चाहिए। अगर हम शरीयत मुतहरा पर अमल करते होते, अगर हम इस दीन को सीने से लगाए होते, अगर हम इस कुरान को सीने से लगाए होते, हम तरीके रसूलुल्लाह को अपनी जिंदगी में लाए होते, तो आज इन्हें मजाक हमारे साथ मजाक करने का मौका नहीं मिलता। पहली बात यह है कि हम दीन मोहम्मदी पर अमल करने की कोशिश करें। दूसरी बात हम जहन में रखें, रसूलुल्लाह का लाया हुआ दीन और शरीयत, इसको इंसानियत तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी हमारी है। और तीसरी बात, रसूलुल्लाह के लाए हुए इस दीन की हिफाजत करना, इस दीन की हिफाजत करना और इस दीन की एक एक शिर्क की हिफाजत करना, कुरान करीम की एक एक आयत करीमा की हिफाजत करना और रसूलुल्लाह के एक एक फरमान की हिफाजत करना, ये तन्हा स्टेज पर बैठे हुए इन बुजुर्गों की जिम्मेदारी नहीं है, ये इन बुजुर्गों की जिम्मेदारी नहीं है, बल्कि मजमे में बैठे हुए एक एक फर्द की जिम्मेदारी है कि वो इस जिम्मेदारी को महसूस करे कि मैं अल्लाह के दीन का मुहाफिज बनूं और मैं अल्लाह के लाए हुए, अल्लाह के भेजे हुए कुरान की और अहकामात कुरान की हिफाजत करूंगा और रसूलुल्लाह के लाए हुई शरीयत के एक एक शिर की मैं हिफाजत करूंगा। और उस जज्बे को हमें अपने सीनों में रखना होगा। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात तैयबा के बाद कुछ कबाइल ने ज़कात देने से इनकार कर दिया था, उन्होंने कहा था नमाज हो सकती है, रोजा हो सकता है, हज मुमकिन है, लेकिन हमसे ज़कात नहीं हो सकती। सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस मौके पर ऐलान जंग किया था उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया था और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लाए हुए इस दीन के बारे में ये फरमाया था, दीन व आना है कि मैं जिंदा रहूं और दीन में कोई कमी कर दी जाए, ये दोनों चीजें एक साथ जमा नहीं हो सकती। लिहाजा हर मुसलमान जब इस जज्बे से खड़ा होगा कि मेरे जीते जी इस दीन में तब्दीली, इस दीन में तगयुर, इस दीन में कोई बदलना मुमकिन नहीं है, उसके लिए मैं सीधा गिराई हुई दीवार बनकर खड़ा होगा, जब इस जज्बे के साथ इस मुल्क का बच्चा बच्चा जवान और बूढ़ा खड़ा होगा, इंशाअल्लाह ये अपना मुंह काला करके चले जाएंगे और हम इस दीन के मुहाफिजीन में इंशाअल्लाह अल्लाह के पास अल्लाह की फेहरिस्त में हमारा नाम मुहाफिजीन दीन में लिखा जाएगा। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। आपको मेरे से इस्लाम के बारे में बोलने की जरूरत नहीं है, मैं भी जानता हूँ, शरीयत के बारे में मेरा जरूरत नहीं है आपको, मगर कुछ बातें बोलना के लिए बुलाए तो बोलना मेरा अच्छा। मैं पहला आपको मुस्ताक मलिक साहब को, शकीर साहब को, आप सबको मैं मुबारकबाद देता हूँ, अल्लाह ने उनको इस्लाम में पैदा करा, यह बड़ा मेहरबानी आपने किया।
जानता था अतुल की दीवानी क्या है। गरीबी में पैदा होना था मगर अतुल को के हिंदुस्तान में कभी पैदा नहीं होना। हिंदुस्तान में वजीर आजम उसको कब युद्ध हासिल किया है, उसको दिमाग काफी सब कुछ दिया है। हमारे शरीयत के बारे में, हमारे खवातीन के बारे में यूपी में मैं भी पेपर में पढ़ा, मेरे बहन मेरे माँ तो मुसलमानों के खवातीन को मैं इंसाफ देना चाहता हूँ, वो क्या बोल रहा है, अरे तू कौन होता है बाबा, से बड़ा है तू, शरीयत से बड़ा है तू, और कुरान कोई मुल्ला मौलवी हम तुम टेबल पर लिखकर बनाए सब कुरान है। कुरान तो इंसानियत का पैगाम है, इंसानियत कुरान में तो इंसानियत का यह किया है मामली नहीं है। कुरान के इस पर अगर कोई चला तो उसमें कोई चीज की जरूरत नहीं है साहब, कोई चीज की जरूरत। और उसको वजीर आजम को यह मालूम नहीं है हिंदुस्तान का मुसलमान किसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, किसी गवर्नमेंट ऑफ स्टेट का, कोई नेता का, कोई दलाल का जरूरत नहीं है, वो किसी का मोहताज नहीं है। हिंदुस्तान का मुसलमान दुनिया का मुसलमान किसी का मोहताज है, अल्लाह का बिना का मोहताज है, किसी का मोहताज नहीं है। नारे तकबीर, नारे तकबीर, जान से बोलकर, जान से बोलकर। हमारे शरीयत में खवातीन को इतना सवाल दिया गया है जहां पैदा होते हैं उस घर में भी उसको जायदाद प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलता है, शादी करने के जो शोहर के घर पर जाके वहां भी हिस्सा मिलता है, बेटे के इसमें भी हिस्सा मिलता है साहब। मगर हमारे वजीर आजम को मालूम नहीं है हिंदू धर्म में क्या होता साहब। ये काम कन्यादान करते दिए तो उधर वो मरे तो भी फिर क्या नहीं देते साहब, जिस घर में पैदा हो गया कन्यादान करने के बाद हिस्सा नहीं मिलता। और अगर शरीयत नहीं होता कुरान के शरीयत अगर बुजुर्ग अगर नहीं देते हमको इस्लाम उतना दुनिया में नहीं चल जाता। मैंने अपने तकरीर में कहा उसका परीक्षा के सदर्भ में जो भी कुछ रिलीजन कुछ धर्म ऐसे हैं, कुछ धर्म ऐसे हैं गोरल के सरकार है दुनिया में, कुछ धर्म ऐसे हैं जो गौरी के सरकार है, कुछ धर्म ऐसे हैं नारे के सरकार है, कुछ गौरी है, कुछ रिलीजन ऐसे हैं जो नदी के सरकार है, मगर इस्लाम सात समुद्र से भी बढ़कर है। और इस्लाम को खत्म करने का दावा करने वाले को मेरा यहां से मैं पूछना चाहता हूं, पूरे दुनिया के मुसलमान भी इस्लाम को खत्म नहीं कर सकते, गैर मुसलमान को छोड़ दो, इसको इसको अल्लाह ने दिया है, इसको बचाने वाला भी अल्लाह है, इसको आप दुनिया रहे तक इस्लाम को कोई ऐसा इंसान पैदा नहीं हुआ, ऐसा राजा पैदा नहीं, उसको कोई खत्म नहीं कर सकता था। मुस्ताद मलिक साहब तुम्हारा तुम्हारे लिए ये शरीयत का है, पहले क्या करे आते ही घर वापसी कर आए अचूत लोग जितने भी इस्लाम कबूल करे एक आदमी भी इस्लाम छोड़कर वापस नहीं आया, वहां उस जगह फेल हो गए। उसके बाद लव जिहाद आ गया, लव जिहाद का उठाए, अरे तुम ही तो वो लव जिहाद का शुरू करे, तुम्हारा राज रजवाड़ा बचाने के लिए जोरा राय का मंगनी तोड़ के अकबर साहब
मैं आपके बीच में ज्यादा नहीं चलता, मैं इतना ही कहूंगा अल्लाह ने आपको इस्लाम में पैदा होने का मौका दिया। आज आरएसएस वाले को, विश्व हिंदू परिषद वाले को यह डर है जो दलित लोग, ओबीसी लोग इस्लाम कबूल करने के लिए जो कतार बनके जा रही है, इसको रोकने के लिए शरीयत का नाम के ऊपर कौ स्टार्टअप बिल के ऊपर गिजा पर कौ लगी अगर नहीं गिजा दिया था तू छिले लगा कौन होता है अल्लाह का जो दिया हुआ चीज को तू चाहे करता, जहां पर मुस्लिम खवातीन को मैं इंसाफ देने के लिए कोशिश कर रहा हूं, तू शादी कब कर लिया और तेरी बीवी कहां है और तू कहां है, तू उसको डाइवोर्स नहीं करा और साथ भी नहीं रखा और पूरे हिंदुस्तान के खवातीन लोगों का क्या तेरे को भरोसा करने के लिए गुजरात में कहीं कोने कोने में और पूरी दुनिया में घूम रहा, कभी एक दूसरा साथ तो अपने भीड़ को इंसाफ नहीं दिया, हमारे को क्या इंसाफ देगा जो घर नहीं छोड़ा रहा देश का सवाल था। तो इसलिए घर संभालने वाला हमको क्या सवाल था साहब, इसलिए इस्लाम और शरीयत इसके बारे में अभी तक बहुत बड़े लोग बोलने वाले भी हैं बोले हैं, मैं इतना कहता हूँ तुम्हारे से मेरी रिक्वेस्ट है, ये चीजें बाजार में चर्चा होने का चीज नहीं है, ये शरीयत को खुराब करे कुरान शरीफ पर चलने का और शरीयत को फॉलो करने का हुजूर कितना सादा सीधा जिंदगी करे, कभी कभी दो हुजूर खा के दिन गुजारे बात
जरा रुख्सत देता हूँ, जो मुसलमान दीन का इल्म नहीं लेता, जो इंसान जो मुसलमान दीन का इल्म पहले हासिल करना, बाद में दुनिया का इल्म हासिल करना, ये सारे चीजें तुम आ रहे, तुम लोग दीन के इल्म हासिल नहीं कर रहे और दीन को फॉलो नहीं करने से ये ऐसे सारे चीजें हमारे बीच में आ रही है। अगर दीन की दुनिया मजबूत हो गई, दुनिया की दुनिया हमारे को ऑटोमेटिक अल्लाह हमारे कदमों में लाके छोड़ते साहब, पहले दीन का मालिक बनो, बाद में दुनिया का मालिक बनो साहब, कुरान और शरीयत में यही बताया है। आज मौका आ गया, आज दलित व्यापक मराठी लोग एक होना और जम के ऐसे मनोवारी लोग के खिलाफ में जम के लड़ना, हम एक अगर नहीं हो गए और हिंदुस्तान में ऐसे मिजाज ऐसे लोग ज्यादा तैयार होते साथ, इसलिए उनको खत्म करने के लिए उनको हिसाब किताब उनके अवगत क्या है, अगर हम इस वक्त सब मिलकर अगर नहीं रुके तो कल के दिन हम मुश्किल में आते साहब। आज सोने का नहीं है, आज जागने का वक्त है, अगर अब हम जागे नहीं तो कल के दिन हम मुश्किल में आते साहब। और वो लोग बहुत परेशानी से क्या क्या की परेशानी साहब, रातों रात 500 करोड़ 1000 करोड़ बदल सकता साहब, रातों रात हमारा इरादा और हमारा तकदीर बदल सकता, जाओ तकदीर तो अल्लाह ने लिखा है, रास्ता बताने वाला ऊपर है, तू है क्या पर? ऐसे हजार बार तू 500 करोड़ 1000 करोड़ बंद करने से हमको हिम्मत हरा नहीं सकता, अरे वो तो तेरे आजू बाजू फिरने वाले परेशान है, हमें क्यों परेशान कर रहा है, हमको तो लोगों को आपको की जरूरत नहीं है, पर तेरी गैंग की तेरी जरूरत है तो आपको की क्या जरूरत है, कोई उनको की जरूरत नहीं है साहब, हम असल नवों करण लोगों को कोई हुकूमत से रिश्ता नहीं है, कोई गैप से नहीं है, कोई पुलिस से शक्ति नहीं है, कोई जुड़ी शक्ति से नहीं है, अगर सही कुरान शरीफ पर अगर चले शरीयत पर चले तो हमको पुलिस स्टेशन की जरूरत नहीं है, कोई कोर्ट कचहरी की जरूरत नहीं है, कोई कश्मा करने वाले की जरूरत नहीं है, पहला दीन का मालिक करो, बाद में दुनिया का मालिक करो और इस्लाम को बदनाम करने का कोशिश जो कर रहे वो आगे आने वाले दिन में उनकी हालत ऐसी होती है, उनकी हालत ऐसी होती है, उनका एड्रेस लेके थोड़े तो भी हिंदुस्तान में नहीं मिलते साथ, आदेश लेकर दूर दूर नहीं मिलते, अब दलित की जागृत हो गए और ओबीसी के लोग भी जागृत हो गए। आज मैं कर्नाटक से बेंगलुरु से आया हूँ, कर्नाटक का वजीर आला एक बद्री चराने वाले का बेटा है, मैं उसको इस मन से मुबारकबाद देना चाहता हूँ, मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ, हजरत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की जन्मदिन गवर्नमेंट के तरफ से बनाने का एक बड़ा इरादा करके उन्होंने एक साल से हम और राष्ट्र साथ उनको जो रिक्वेस्ट करे अपील करे और कोशिश हमारी दोनों की रही और स्कूलों में मानकर आज कर्नाटक में आरएसएस वाले आग लगाने को फांसी डालने को हजरत टीपू सुल्तान का जन्मदिन मैं रोकने वाला नहीं बोलते और जिम्मा से जो कर रहा है उसके लिए जोरदार ताली के साथ उनको मुबारकबाद। खुद अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने वाला पहला शहीद है, पहला शहीद अगर कोई है तो हिंदुस्तान में कोई मुसलमान और कोई हजरत टीपू सुल्तान के साथ कोई वीर सावरकर नहीं है, कोई मोदी नहीं है। रॉकेट और मिसाइल हजरत टीपू सुल्तान रिसर्च करके उनके फ्रांस से अग्रीमेंट करके उन्होंने तैयार करे साहब, यह मैं नहीं कह रहा, ये एपीजे कलाम ने मैसूर में आकर इसका फादर इसका रिसर्च पहला अगर कोई किया दुनिया में तो हमारा टीपू सुल्तान ने किया है, हम नहीं किया वो तो उन्होंने बैर किया साहब। क्या भगत सिंह की याद करते साहब, फांसी चढ़े से लोगों में 3 लोगों ने भगत सिंह के साथ अशोक गांधी फांसी
पत्र लिखा, कभी उनका नाम वही आप लेते सर? जब 1965 में पाकिस्तान के साथ वार हुआ, लाल बहादुर शास्त्री फतेह दिए, सेना के तरफ से उनको जो वार्निंग आया, वो परेशान थे, पूरे राजा महाराजों से अपील करे, पूरे राजा महाराजों से अपील करे। रुद्र हमारा नेशनल डिफेंस फंड के लिए अपील करे साथ, कई राजा महाराजा हिम्मत से आगे बढ़कर उनको मदद नहीं किया, तो पूरा निराश होकर वो दिल्ली से हैदराबाद आते साहब, दिल्ली से हैदराबाद आते हुजूर निजाम साहब, जब उस्मान अली खान साहब के पास वो आते तो उस्मान अली खान साहब को रिक्वेस्ट करते, तो उस्मान अली खान साहब उस वक्त हमारे यहाँ पूरे हिंदुस्तान में आज तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जो डोनेट किया है उसका रिकॉर्ड अभी तक कोई नहीं तोड़ा साहब। 50 क्विंटल 10 टन सोना उन्होंने डिफेंस को दे दिया साहब, यूनियन गवर्नमेंट को। आज तक उतना बड़ा डोनर हिंदुस्तान में कोई पैदा नहीं हुआ साहब, आज तक का रिकॉर्ड कोई नहीं तोड़े साहब। हमारे ऊपर डाउट करते हैं इसे डांटने का बंद करो, अपना औकात का दर्जा ले लो, अपना बीबी को दिल्ली को बुला लो, बाद में हमारा शरीयत का बात करो, हमारा कुरान के बारे में बात करो, गौरी होकर गौरवल होकर तालाब होकर समंदर को छेड़ना छोड़ दो। गौरी सूखता गौरवल सूखता नदी नाले सूखते समंदर कभी नहीं सूखता, इस्लाम कभी नहीं सूखता कभी नहीं मिटता। तहफ्फुज़ ए शरीयत के सिलसिले में हमें फैसला करना होगा, एक तो हमें अपने अमल से अपने किरदार से शरीयत का तहफ्फुज़ करना है, और दूसरे अपने आबा व अजदाद के तर्ज पर अपने दीन की हिफाजत के लिए कुव्वत ए बाज़ू का इज़हार करना। कुव्वत ए बाज़ू से भी बहुत से मसाइल हल होते हैं, ये सब जानते हैं कि इस मुल्क में मुसलमानों के पर्सनल्ला को बदलना मुमकिन नहीं है। ये घास नहीं खाते हैं, ये भी हमारी तरह दाना खाते हैं। इन्होंने अगर अपनी माँ का दूध पिया है तो हमने भी माँ का दूध पिया, ये भूल जाते हैं। गुज़श्ता यूपी में बीजेपी की हुकूमत थी, एक सियाह बिल आया था मजहबी इबादत गाहों की तामीर के सिलसिले में, जिसका सबसे ज्यादा नुकसान मुसलमानों को पहुंचने वाला था। दिल्ली के अंदर रामलीला ग्राउंड में जमीयत-उल-उलमा ने 10 लाख मुसलमानों को जमा किया, और उस बिल के सिलसिले में अपने एहसास का इजहार किया, और आखिर में फिदाए मिल्लत रहमतुल्लाह ने खड़े हुए और ये फरमाया कि बिल यूपी असेंबली से पास होकर सदर जमहूरिया के दस्तखत के लिए आया है। अभी सदर जमहूरिया ने दस्तखत नहीं किए हैं, अभी वो हिंदुस्तान का कानून नहीं बना है, इसलिए कानून को तोड़ने की शक्ल अभी हम आपको नहीं बताएंगे। ये 5 आदमी हैं जिन पर कौम एतमाद करती है, ये मजमा इनको इख्तियार दे दे कि अगर इस मुल्क में ये कानून बनता है तो इस कानून का मुसलमान किस तरह धज्जियां उड़ाएगा और जूते की नोक पर फेंकेगा। मजमे ने इजाजत दी, आज तक वो बिल सर्वसाधारण में है, फिर इनकी हिम्मत नहीं। थोड़ा सा अपने शऊर को बेदार रखिए, निगाहें कहीं है, निशाना कहीं है। सूरत हाल इस वक्त यह है कि पार्लियामेंट में बीजेपी की अक्सरियत है, राज्यसभा में अक्सरियत नहीं है, वो कोई कानून नहीं बना पा रहे हैं। यूपी एक ऐसा सूबा है जहां तकरीबन 403 असेंबली के मेंबर मुंतखब होते हैं, अगर वहां वो जीत जाते हैं तो फिर राज्यसभा में अक्सरियत जो है उनको हासिल हो जाती है, फिर वो कानूनी तौर पर कोई कानून बना सकते हैं। ये भी एक मसला है। इस सिलसिले में जो इस मौके पर तलाक सलासा और तादुर इज्तिवाज के मसले को उठाया गया, इसलिए हमारे बड़ों में हमारे उस्ताद मलिक साहब ने फैसला कर लिया था उससे पहले इस इजलास का,
वरना दिल्ली के अंदर तमाम मुस्लिम जमातों के सरबराहों ने यह फैसला किया था कि अभी अदालत किस मरहले से गुजरेगी, ऊंट किस करवट बैठेगा। इधर यूपी का इलेक्शन भी है, उस वक्त तक कोई एहतजाज कोई जलसा इस सिलसिले में न किया जाए, सिर्फ दस्तखती मुहिम जारी रखा जाए। इस वक्त तवज्जो तो हमें यूपी इलेक्शन की तरफ देना है। यूपी इलेक्शन के बाद जब तक अंदाजा हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट का ऊंट किस करवट बैठा, उसके बाद जरूरत पड़ी तो पूरे मुल्क के हर शहर के अंदर मुसलमानों के तमाम मकातिब फिक्र और तमाम सियासत तमाम जमातों के साथ इंशाल्लाह पूरे मुल्क में जलसा किया जाएगा। और ये भी जानते हैं कि मजहब में मुदाखलत अदालत के रास्ते से कभी हुई है ना हो सकती है। इससे पहले इन्होंने अपने मजहब के सिलसिले में जो कमी महसूस की, हिंदू मैरिज एक्ट लाए, उसमें तमीन लाए, हुकूमत जायजा ले ले कि कितने फीसद के वतन ने अदालत के उस फैसले को तस्लीम किया। मैं अगर आपको सुनाऊं कि सुप्रीम कोर्ट के कितने फैसले हैं जो इस मुल्क में अमल नहीं किया गया उसमें बिलादरान वतन से मुतालिक है, इस फैसले की क्या है। और कोई हुकूमत कोई सियासी जमात इस मसले को हल नहीं करेगी। मुल्क के अंदर आजादी के बाद 70 साल तक जितनी हुकूमतें मरकज में और रियासतों में रही है, मैं रिकॉर्ड का वक्त होता तो बता सकता कि किसी ने कोई मुस्लिम मसले को हल नहीं किया। जमीदरमा हिंद जो इस मुल्क की सबसे तारीफी जमात है और जिसने कांग्रेस को बच्चे से जवान किया, मुल्क से पहले जमीदरमा की जो पॉलिसी भी रही हो, लेकिन मुल्क की आजादी के बाद जमीदरमा के अकाली ने फैसला किया कि आज से जमीदरमा अपने आप को इलेक्शन के निजाम से पीछे हटा दी, अब हमारा ताल्लुक सीटों से नहीं रहेगा। मैं बहुत सोचता था कि इस अहम फैसले की बुनियाद क्या है, लेकिन समझ में आया कि जो लोग इलेक्शन की सियासत के आदि हो जाते हैं वो हर फैसले से पहले वोटर का मिजाज देखते हैं, हक और नाहक नहीं देखते। उनके सामने उनकी सीट होती है, कहीं ऐसा ना हो मेरे इस इकदाम से मेरे वोटर मुझसे खफा हो जाए और मेरी सीट चली जाए। ऐसे लीडर मुल्क में आप शायद खत्म हो गए जो लीडर्स लीडरिंग से ज्यादा सीट से ज्यादा अपने मजहब को अहमियत दें। इसलिए ये मसला इंशाल्लाह उलमा और मजहबी कायदीन की जेर क़यादत इंशाल्लाह ये मसला हल होगा और मुसलमानों की कुव्वत बाजू अगर इंशाल्लाह मौजूद रही तो मसला हल होगा। और लतीफा नहीं वाकया है कि पेशावर में तो खान साहब सेकंड क्लास का टिकट खरीद कर फर्स्ट क्लास में जाके बैठे। टीटी आया, उसने टिकट चेक किया तो कहा कि खान साहब ये टिकट सेकंड क्लास का है। खान साहब ने पूछा कि ये नहीं जाएगा पेशावर की तरफ जाएगा, उसने कहा नहीं जाएगी गाड़ी लेकिन ये सेकंड क्लास का। उसने कहा क्या मतलब, फर्स्ट क्लास पहले जाएगा सेकंड क्लास बाद में जाएगा? उसने कहा नहीं। काफी तो कहा कि सेकंड क्लास में लकड़ी की सख्ता होता है और ये फर्स्ट क्लास में स्पंजा गद्दा होता है। पठान ने वो उखाड़ा स्पंजा गद्दा और जमाने में खिड़कियों में शराब में होती थी बाहर फेंक दिया। और टीटी से पूछा कि अब ठीक है? टीटी को अपनी शामत समझ में आया। उसने कहा अब अगर कुछ बोला तो ये मुझे उठा कर फेंकेगा, ठीक है खान साहब बिल्कुल ठीक है। तो सिर्फ मसाइल तबलीगों से और जलसों से नहीं, ये इजहार ख्याल के लिए है। मसले तो वक्त आता है तो कुव्वत बाजू से अल्हम्दुलिल्लाह हल होते हैं। इसलिए स्टेज पे तो सभी बोल जाते हैं और ऐसे भी लोग हैं कि दो पत्थर आते हैं तो चप्पल छोड़ के भागते हैं। अगर हमें अपने दीन का तहफ्फुज़ करना है तो कुर्बानियों के लिए तैयार होना है। और ये दीन जो दुनिया जानती है, ये दुनिया जानती है और ऐलान जानती है कि मुसलमान अपना सब कुछ कुर्बान कर सकता है, अपना दीन अपना ईमान कुर्बान नहीं कर सकता। इसका तजुर्बा 1400 साल का सेहत भी घास नहीं खाते, ये भी खाना खाते हैं। इसलिए हमें ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है। हम इंशाल्लाह कुव्वत बाजू से अपने मसाइल को हल करेंगे। अल्लाह मुझे और आपको वक्त के तकाजों के मुताबिक काम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। मैं शुरू करता हूँ बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से पढ़ा के अल्हम्दुलिल्लाह आज इस शहर हैदराबाद में इस नई रियासत तेलंगाना में हम पूरे तमाम मसलक के लोग एक जगह होकर मोदी जी को
ये एक मैसेज दे रहे हैं कि हमारी शरीयत में मदाखलत करने की जरूरत मत करो, वरना फिरौन भी थे और मिट गए, इसी तरह आपके भी दिन भी मिट जा सकते हैं। लिहाजा ये आज एक मैसेज है, एक पीसफुल मैसेज है कि मोदी जी शरीयत में मदाखलत की मत सोचिए। मैं मोदी जी से पूछना चाह रहा हूं कि तुम्हें है क्या प्रश्न? तुम देश के वजीर आजम बने और इस देश के अंदर जो दस्तूर है सारे हिंदुस्तान के तमाम मुसलमान भाई, सिख भाई, ईसाई भाई, हिंदू भाई सब मानते हैं। मिसाल के तौर पर इनकम टैक्स है, सब इनकम टैक्स अदा करते हैं, मुसलमानों के लिए कहीं छूट नहीं है, सब लोग इनकम टैक्स देते हैं तो दस्तूर को मानते हैं। घर की रजिस्ट्री होती है तो सब घर की रजिस्ट्री के लिए सिर्फ परसेंटेज दिया जाता है। घर फरोख करते हैं तो वही कानून लागू है। एक्सीडेंट होता है तो 307 और 304 लागू होता है। मर्डर होता है तो 302 होता है, सबके लिए की मर्डर का कानून है। तो फिर कहां दस्तूरी हिंद की बेहरमती हुई है, कहां तुम्हें आपत्ति आ पड़ी है मोदी जी? मुझसे पहले पेशवा मुखरिन ने कहा कि उन्हें असल बात यह है कि जब उन्होंने 2014 में ये नारा दिया था कि अच्छे दिन आएंगे और हर एक के हर फर्द के अकाउंट में 15,000 जमा होंगे, वो नारा तो पूरा नहीं कर पाए। अब वो लग चाहते हैं कि मुसलमान और हिंदू भाइयों के बीच में इन मुल्क को जोड़ने का बजाय तोड़ने का काम करने के लिए ये अपनी तहरीक चला रहे हैं। इनके पीछे आरएसएस का बहुत बड़ा माइंड गेम चल रहा है, उसको हमें समझने की जरूरत है। और मैं मुस्लिम पसंद बोर्ड को तारीफ करते हुए उनका जो फैसला था कि हम जज्बात में नहीं, हमें होश हवास के साथ इन मंसूबों को नाकाम करने के लिए पीसफुल तरीके से, अमन के तरीके से मोदी जी का और आरएसएस के इस मंसूबों को नाकाम करने के लिए हम जो इत्तेहाद का मुजाहरा करे हैं और वो तमाम मसले के उलमाए किराम एक जगह बैठे हुए, मैं आपको और हम उलमाए किराम को इज्जत के साथ सलाम करता हूँ कि आप तमाम लोगों ने एक मिल्लत का और एकजहती का मुजाहरा किया, इसकी जरूरत भी हमें है। कांग्रेस मैं कांग्रेस पार्टी से हूँ, ये खदीम पार्टी 132 साल इसकी तारीख है और देश में 70 साल कांग्रेस के साथ मुल्क में हुकूमत है तो उसमें लगभग 58 से 60 साल तक कांग्रेस की हुकूमत है। ऐसे कई दफे आर्टिकल 44 को अमल आने की बात हुई लेकिन कांग्रेस ने कभी इसे मदाखलत नहीं की। और मैं यकीन भी दिलाता हूँ मेरी पार्टी के जानिब से हम कांग्रेस पार्टी कभी इसको बर्दाश्त नहीं करेंगी कि एक साथ सिविल कोर्ट या मुस्लिम पसंदा या हिंदू पसंदा या सिख पसंदा या ईसाई पसंदा किसी के पसंदा में मदाखले की कांग्रेस पार्टी इसकी इजाजत नहीं देती। और आपकी लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई हमारी है, सेकुलर मुसलमानों के सेकुलर हिंदुओं के इस देश की लड़ाई है। इसीलिए पसंदा का जो फैसला है वो सही है कि लड़ाई को हम सब मिलकर लड़ना है, कंधे से कंधे हमारे मुस्लिम भाइयों को भी और सेकुलर भाइयों को भी लेकर लड़ना है। मैं मोदी जी से पूछता हूँ कि मोदी जी अचानक आपको खवातीन पर और वो भी मुस्लिम खवातीन पे कैसे हमदर्दी आ गई थी? 2002 का दंगा भूल गए? कितने हजारों मासूम हमारी बेटियों का, हमारी बहनों का पेट चाट करके उन मासूम बच्चों को खतरनाम किया गया, उन मासूम बच्चों को जिंदा आग में जलाई गई, क्या हम भूल गए? जब तुम्हें कोई याद नहीं आया और आज आप कह रहे हैं कि टेलीफोन पर तलाक की बात का एक मिसाल कहीं हुई है तो उस मिसाल को सामने देकर कहें कि मैं इंसाफ दिलाऊंगा। इंसाफ दिलाना है तो पहले अपनी बीवी से शुरू करो, बिचारी जोशी जो बहन है हमारी, उस बहन को इंसाफ दो। हमें इस बात को आगे रखते हुए कि एजुकेशन तालीम को साथ रखना है तो मैं आज के अजीम शान जलसे के सदर मुश्ताक मलिक साहब को मुबारकबाद देता हूं कि उन्होंने कई, क्योंकि पंडा पसंद का ये आ गया कि भाई मीटिंग नहीं होनी है, उसके बावजूद भी
पहले से अनाउंस हो चुका था। तो उन्होंने मीटिंग की और यहाँ पर शहर सिंह पर तमाम मसले के उलमा कराम यहाँ जमा है, तमाम खायदीन भी जमा है। तो हम यही चाहते हैं कि जब मिल्लत की बात आती है तो हमारे सियासी वाबस्तगी से बाजू में हटकर कौम और मिल्लत के लिए हम सब एक हों और एक आवाज के साथ लड़े और सेकुलरिज्म को आगे बढ़ाने के लिए जो कांग्रेस पार्टी ने सात साल हुकूमत करी, जब शाहनवर केस आया राजीव गांधी ने रात के 3 बजे इसी पार्लियामेंट के अंदर दो फूकट मजारी के साथ और संघ अदालत के फैसले को कलम कर दस्तूर में तरमीम करके ये साबित कर दिया कि कांग्रेस पार्टी कभी बर्दाश्त नहीं करेगी किसी के मजहबी आजादी को खत्म करे। तो मैं ये चाहता हूँ कि आज के इस मजमे में ये बात हम ले जाए, मोदी जी आज आपका हैदराबाद आवाज दे रहा है कि आपको ये चैलेंज कर रहा है कि आप इतनी बड़ी जरूरत मत करो, आप वरना नीस नाबूद होकर रह जाएंगे, कई लोग आए और चले गए, आपको भी इसी तरह जाना पड़ेगा। अब रहा नोटों का मामला, देखिए 2000 रुपए की नोट बनाए लगाए उसने 2000 रुपये उर्दू भी नहीं लिख सके बिचारे, 2000 के बजाय 2 बाजार लिख दिया, 1000 को 2000। अरे मोदी जी तुम तो अनपढ़े चाय वाले सबको मालूम था लेकिन देश के आदमी वाले क्या कर रहे थे, हमें तो पता है तुम चाय वाले हो, पता नहीं चाय बेचने वाले को उर्दू कहां से आएगी या तो दूसरी जबानी, मगर क्या पढ़े लिखे लोग आईएसएस के जो बड़े बड़े अपने आप को महंगे मलने वाले कहां गए, उर्दू या हिंदी के अल्फाज भी नहीं लिख सकते 2000 की नोट में, और नोट भी ऐसी देख रही है चॉकलेट की नोट, चॉकलेट की नोट दे रही है हाथ में, तो मजाक कर रहे हो इस मुल्क के 100 करोड़ जनता के साथ 125 करोड़ में आईडी कार्ड जिसके पास है वो है 29 करोड़ लोगों के पास आपका एटीएम कार्ड है, बाकी के 95 करोड़ आवाम के बारे में क्या सोचा है। तो यही बोलते हैं कि भाई अनपढ़ों को हुकूमत दिए, चाय बनाने वालों को हुकूमत दिए, इसी तरह जनता को तमाम सड़कों पर बिठा दिया उन्होंने। तो आज मैं फिर एक दफा मुबारकबाद देता हूँ इस अजीमुशान जलसे में आए हुए तमाम भाइयों बहनों को, तहे दिल से कांग्रेस पार्टी की जानिब से भी आपका खैर मकदम करता हूँ, खुदा हाफिज। ये मुसलमानों के शरीयत में और मुसलमानों के अलावा किसी कौम के शरीयत में कोई दखल नहीं दे सकता, ये शरीयत अल्लाह का कानून है और कुरान एक मुकम्मल किताब है। मैंने खुद हमारे राजा सिंह साहब जो हमारे होम मिनिस्टर थे उनसे मुलाकात की, उनसे एक ही बात कहा कि हमारी शरीयत से हुकूमत को क्या नुकसान हो रहा है, कि हमारे मुल्क में रहने वाले दूसरे हिंदू भाइयों को क्या नुकसान हो रहा है। आप समझते हैं तलाक का मसला या इस तरह आपके समझ की बात है, वैसा नहीं है। कोई भी मुसलमान अगर एक आदमी गलती करता है तो सारी कौम पर उबार का मुसलत करना ये सरासर गलती है, और हमारे उलमा खुद इस बारे में हमेशा हमें नसीहत करते रहते हैं कि हम जिंदगी किस तरह गुजारे। हमारी कुरान हमारे लिए किताब है तो हमें अपनी रोशनी की तरह इंसान का पैदा होने से लेकर मरने तक और मरने के बाद तक हर चीज अल्लाह ताला ने हमें बता दिया है कुरान के जरिए 14 साल से हम अमल करते हैं। मैं एक ही बात कहा राजा सिंह साहब से, ये जो हमारी शरीयत और हमारा कुरान है इसमें जेर जबर शरीयत में कहीं तब्दीली नहीं ला सकते, आज नहीं 14 साल आगे चाहे जब तक खयाल बताओ, चाहे 100 साल हो, 1000 साल हो, 1 लाख साल हो, उसमें जरा बराबर भी आप तब्दीली नहीं ला सकते और हम लोग नहीं मारेंगे। मुसलमान सब दे सकते हैं, अपनी जान की कुर्बानी दे सकते हैं पर अपनी शरीयत की तब्दीली नहीं कर सकते, शरीयत में तब्दीली चलेगा। सवाल ही था बताइए हमारी हुकूमत भी इसकी मुखालिफ है और हमारे सीएम साहब भी इसकी मुखालिफ है। आप जानते हैं हमारी हुकूमत यही चाहती है कि हम सेकुलरिज्म करें और मुसलमान हमारा दीन भी यही चाहता है, अगर हमारे पड़ोस में कोई हिंदू भाई रहता है तो हम उससे भी मोहब्बत करते हैं, किसी पर अगर जुल्म होता है बहुत से लोगों ने बहुत अच्छी अच्छी बातें बोली है, हम लोगों में बहुत से तब्दील आ चुके हैं, पहले हम उसे सुधारना चाहिए और हमको शरीयत पर अमल करना चाहिए। मैं एक बात यकीन दिलाता हूँ दुनिया की कोई ताकत शरीयत में तब्दीली नहीं ला सकती और ना मोदी साहब ला सकते हैं ना सुप्रीम कोर्ट ला सकती है। हमारे उलमा जरूर इस बात पर खास तवज्जो दे रहे हैं कि किस तरह कानूनी जंग लड़ी जाए, कानून से हम जरूर जंग लड़ेंगे, सुप्रीम कोर्ट पे हमारे दलाल जो है जो पेश कर रहा है हमारे उलमा जरूर पेश करेंगे, लोगों को इस्लाम के बारे में नहीं मालूम है, लोग समझते हैं कि अगर एक आदमी को फोन पर जिस तरह
हमारे शफीर अली साहब ने गए हमारे लॉ लीडर मिनिस्टर साहब ने तो कोई अगर फोन पर तलाक देते तो आप सारे मुसलमानों को समझेंगे कि पूरे के पूरे फोनों पर तलाक देते। कोई अगर ये गलती करता है तो किस तरह सारे कौम पर मुसलमान कर सकते हैं। ये सरासर गलत है। इंशाल्लाह ताला इसमें कोई तब्दीली अल्लाह की जात से हमें उम्मीद है और अल्लाह ताला हमारी मदद करने के लिए, मगर हमें कानूनी जंग अच्छी तरीके से लड़ना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में हमारे लिए दलाइल के साथ हमें पेश होना चाहिए। लोगों को कहीं कंफ्यूजन है, ऐसी बात नहीं है कि लोग मुझे भी पास और कहते हैं किस तरह आप लोग दूसरी शादी करते हैं। मैं बताता हूँ, इस्लाम में जिना करना बहुत बड़ा जुर्म है जबकि दूसरे मजहबों में नहीं है। तो इसलिए अगर कोई शख्स जिना करता है तो मैं एक बार कहा कि उसे कोड़े मारे जाते हैं, तो उन्होंने कहा कि औरत अगर खुशी से जिना चाहती है तो उसमें क्या बात है। मैंने कहा यही तो गलतफहमी है। इस्लाम की तालीमात, इस्लाम में जितने औरतों के हुकूक दिए गए दुनिया के कोई मजहब में नहीं दिए गए। इस्लाम से पहले 1400 साल पहले बच्चों को जला दिया जाता था, खत्म कर दिया जाता था। इस्लाम आने के बाद से तो औरतों की इज्जत बढ़ी है और आज से कुछ दिन पहले यहाँ पर इसी तादाद में बहुत सी औरतें थी, मैं खुद ही जलसे से मुखातिब किया। हमारी बहनें खुद नहीं चाहते कि हमारी शरीयत में कोई तब्दीली हो, तो किस तरह हुकूमत तब्दील कर सकती है आप बताइए। हिंदुस्तान में सारी दुनिया में कहीं भी शरीयत में तब्दील नहीं ला सकते। और आज मैं हमारी हुकूमत से, जिस तरह हमारे मिनिस्टर साहब ने कहा कि कांग्रेस की तरफ से मैं टीआरएस की तरफ से आपको तहसील देना चाहता हूँ, हमारे तेलंगाना में हमारे सीएम साहब मुसलमानों को दिल से जाना चाहते हैं। जिस तरह हमारे लीडर साहब ने कहा, शफीक साहब ने कहा कि मुसलमानों को तालीम चाहिए, डेफिनेट आप तालीम की तरफ आगे बढ़े। मुसलमानों को दुनिया में दूसरी कौम की तरह तरक्की याफ्ता बनाना चाहिए। इसके लिए हमारी हुकूमत बहुत आगे है और बहुत से मदारस खोलते हुए हम तालीम में आगे बढ़ा रहे हैं। कई दूसरे स्टेटों में दीनी मदारस पर पाबंदी लगाई गई थी, पर हमारे सीएम साहब ने जामे निजामिया जाकर उस जामे निजामिया को 14 करोड़ रुपए देकर यह बात साबित कर दिया कि शरीयत हकीकत यही है और ये ऐसे निजामिया जैसे मदरसे सारे हिंदुस्तान में होना चाहिए ताकि वो अमन का पैगाम दे सके और मुसलमानों को एक अच्छा रास्ता बता सके। वो खुद दिल से चाहते हैं, मुझसे खुद ये बात है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ काम नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट गरीबी हटाना तरक्की लाने के बजाय कौम में दावा डालते हुए लोगों को परेशान करना चाहती है। इसकी हम सख्त मजम्मत करते हैं और हम हमारे भाइयों को इस बात का तहसील देते हैं कि हमारी हुकूमत आपके साथ है, सभी कौमों के साथ है। हर शरीयत में हर अपना अपने तरीके से इंसान जिंदगी गुजारता है, शादी करता है, मरने के बाद कोई दफन करता है, कोई जलाता है, कोई पारसी लोग जो है एक जगह लटका देते हैं जहाँ पर चील और उसको गोश्त खा लेते हैं। हर एक शरीयत अपने साथ है। किसी शरीयत में पाकिस्तान शफीर अली साहब ने कहे हम पूरे रोज हिंदुस्तान को फॉलो करते हैं, कोई ऐसा कानून नहीं है कि मुसलमानों के अलग ये है उनके अलग, सिर्फ मजहबी कानून है निकाह और तलाक। इसके अलावा हम हर चीज में हुकूमत के पाबंद है, हुकूमत जो चीज कानून लाती है पूरी पूरी तरीके से उसकी अमलावरी होती है। ऐसा नहीं है कि मुसलमानों के लिए कोई अलग कानून, हिंदू भाइयों के लिए अलग कानून, पूरों के लिए कानून एक है। पर मजहबी कानून जो है वो जिसका उसके साथ है उसकी मुकम्मल हुकूमत का जिम्मेदारी है, उसकी हिफाजत करना चाहिए, उसका तहफ़ुज़ करना चाहिए। और हम लोग भी उसके तहफ़ुज़ के लिए जरूर जिस तरीके से भी पूरा तरीके से हम हुकूमत पर दस्तखत मुहिम जो शुरू की गई है उसमें पूरे लोग आगे बढ़ना चाहिए, बताना चाहिए कि जिस तरह साहब ने कहा कि हम भी 25 करोड़ दस्तखत करके बता देंगे कि हम शरीयत में तब्दीली नहीं चाहते, उस पर अमल जरूरी है। जवाब देने पर शुक्रिया अदा करता हूँ और मुश्ताक अली साहब को मुबारकबाद देता हूँ। आपने हजारों की तैदा में आज रेजोल्यूशन ग्राउंड भर दिए, लोग भर दिए, लोगों के दिल में है ये बात कि हम कोई शरीयत में तब्दीली नहीं चाहते, वो आपका साथ है। मेरे दिल की गर्व से आपको मुबारकबाद देते हुए मैं आपके पास खत्म करता हूँ। वाकई अल्हम्दुलिल्लाह उत्तर प्रदेश की आवाम यह है कर चुकी है कि नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी, आप कोई भी कॉन्स्पिरेसी कर लो, जैसे बिहार की आवाम ने आपको जवाब दिया था, इंशाल्लाह उत्तर प्रदेश की आवाम भी आपको बैलेंस बताए। बुजुर्गों मेरे नौजवान साथियों, मैं ज्यादा लंबी बात नहीं करना चाहता। मेरे से पहले शफीक साहब ने कहा कि हमसे देशभक्ति का सबूत मांगा जाता है। 70 साल बाद भी हमसे हमारी वतन परस्ती का सबूत मांगते हो। मैं कहना चाहता हूं उन लोगों से जो हमसे हमारी वतन परस्ती का सबूत मांगते हैं कि हम इस मुल्क में
बाय चॉइस है, बाय कंपल्शन नहीं है। जब अंग्रेज इस मुल्क का बंटवारा कर रहे थे तो मेरे बुजुर्गों ने मोहम्मद अली जिन्ना को अपना कायद नहीं माना था, मेरे बुजुर्गों ने महात्मा गांधी को अपना कायद इस मिट्टी को अपना वतन माना था। मोदी जी आपके पास कोई ऑप्शन नहीं था, लेकिन मेरे बुजुर्गों के पास ऑप्शन था, हमने यहां रहना पसंद किया, हमने इस मुल्क के आइन को अपनाया, हम इस मुल्क के आइन पर यकीन करते हैं, इस मुल्क के आइन पर चलना चाहते हैं। लेकिन अगर आप इस मुल्क के आइन को उसका रिव्यू किया पिछली सरकार में, तब आपने मुंह की खाई और आज फिर ये शोषण छोड़ा है कॉमन सिविल कोड के नाम पर, इंशाल्लाह फिर मुंह की खाएंगे। बुजुर्गों और मेरे नौजवान साथियों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये इस मुल्क में संभव ही नहीं है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो जाए। एक तरफ तो अभी कुछ महीने पहले प्राइम मिनिस्टर जो है बिना अपनी कैबिनेट को बताए, बिना किसी और पॉलिटिकल पार्टी को बताए, नागालैंड के ऐसे कर मुइबा के साथ समझौता करते हैं। क्या होगा उस समझौते का अगर वन नेशन वन लॉ की आप बात करोगे, तो क्या नागालैंड आपके साथ रहेगा? क्या नॉर्थ ईस्ट के दूसरे स्टेट आपके साथ रहेंगे? ये मुल्क मिलीजुली संस्कृति का मुल्क है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी इसकी आत्मा है, आप उसको तोड़ना चाहते हो, ये मुल्क की आवाम उसको बर्दाश्त नहीं करेगी। बुजुर्गों और मेरे नौजवान साथियों, मैं आपका ज्यादा वक्त न लेते हुए, पक्षी मेरे हाथ में आ गई है, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जितनी सियासी पार्टी है, सेकुलर पार्टीज हैं, वो सब मिलकर के इन कम्युनल फोर्सेस का इस मुल्क में जवाब देंगी। और ये जो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर साहब अपने आप को बहुत बड़ा रिफॉर्मिस्ट साबित करना चाहते हैं, शायद वो भूल रहे हैं सोवियत संघ के राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचोव ने भी ऐसी ही गलती करी थी, उनका मुल्क भी खत्म हो गया और उनकी पार्टी भी खत्म हो गई, लेकिन इस मुल्क का एक एक बाशिंदा इस मुल्क को खत्म नहीं होने देगा। इस मुल्क की एकजुटी के लिए, इस मुल्क की यूनिटी के लिए, इस मुल्क की यूनिटी इन डाइवर्सिटी के लिए उसको जो भी कुर्बानी देनी पड़े वो देगा। मैं क्लियर बातों के साथ, इसी उम्मीद के साथ कि इंशाल्लाह ना तो हमारी शरीयत में कोई मुदाखलत कर पाएगा और ना ही इस मुल्क में जो सो कॉल्ड वन नेशन वन लॉ की बात हो रही है, ना वो नाफिस हो पाएगा। मैं इन्हीं अल्फाजों के साथ अपनी बात खत्म करता हूं कि हालात से सहमे हुए लोगों को बता दो, हालात से सहमे हुए लोगों को बता दो कि हालात गुजर जाते हैं, ठहरा नहीं करते, और जागी हुई कौम के बिलावर हम छीन लिया करते हैं, मांगा नहीं करते। और बस